क्या आपने कभी नोटिस किया है कि बारिश के सीन में मूवी कैमरा इतना क्लियर शूट कैसे करता है? लेंस पर एक भी पानी की बूंद नहीं टिकती। लोग सोचते हैं कि कैमरे को ऊपर छतरी लगा देते होंगे, लेकिन ऐसा करना बहुत रिस्की हो सकता है क्योंकि एक भी पानी की बूंद गिरी तो पूरा सीन खराब। फिर भी आपने देखा होगा बारिश सीधा लेंस पर गिरती है लेकिन रुकती नहीं, क्योंकि यहाँ इस्तेमाल होता है रेन रिफ्लेक्टर। ये एक खास गोल गिलास होता है जो करीब 3000 राउंड पर मीटर की स्पीड से घूमता है। जैसे ही पानी गिरता है वो तुरंत घूमकर उसे बाहर फेंक देता है और हमें मिलता है परफेक्ट बारिश वाला सीन।